दोस्तों, आज मैं आपको सर्दी खांसी को जड़ से हम किस तरह से ख़त्म करें इसका कुछ घरेलू उपाय बता रही हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर अदरक लिया है, जिसके छिलके मैंने उतार लिए हैं, साफ़ कर लिया है और 2 बार इसे वॉश कर लिया है, क्योंकि अदरक में बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। अब मैंने यहाँ पर एक ग्रेटर लिया है, जिसकी मदद से मैं अदरक को ग्रेट कर रही हूँ। तो इस तरह से मैंने अदरक को कीस लिया। जितना अदरक लिया है उतना ही मैंने गुड़ लिया है। अदरक और गुड़ से आज हम ये जो आयुर्वेदिक दवाई बना रहे हैं दोस्तों, इससे आपकी जो खांसी होगी, जो बहुत ही ज़्यादा खांसी या सर्दी जब हो जाती है, जो कि जड़ पकड़ लेती है, आज मैं आपको ये जो उपाय बता रही हूँ, इससे पुरानी से पुरानी खांसी भी बिल्कुल गायब हो जाएगी, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो हमें यहाँ पर लेना है अदरक का जूस। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तब तो बच्चे इसे बहुत ही शौक़ से ले लेंगे, क्योंकि हम इसे बहुत ही अच्छी तरीके से गुड़ के साथ बना रहे हैं, मीठी रहेगी तो बच्चे इसे लेना बहुत पसंद करेंगे। हम बड़े तो ले लेते हैं कड़वी भी चीज़, परंतु बच्चे नहीं लेते हैं। और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत ही हेल्दी भी है ये, क्योंकि गुड़ तो अपने आप में बहुत ज़्यादा आयरन होता है। तो अब गुड़ और मैंने अदरक का रस दोनों बराबरी से लिया है और एक छोटा सा बर्तन रख दिया है गैस पर, क्योंकि हमें इसे पकाना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, आपने देखा होगा ज़्यादातर हम अदरक का रस और शहद मिलाकर खाते हैं खांसी में, परंतु इस बार ये जो हम दवाई बना रहे हैं इसे हम पका कर खाएंगे। दोस्तों, अदरक के रस और गुड़ को दोनों को मैंने गैस के ऊपर रख दिया है फ्राई पैन में, और इस तरह से हिलाती जा रही हूँ ताकि गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। आप एक बार इस दवाई को ज़रूर बनाएं। यदि घर में किसी को भी सर्दी या खांसी है, आप देखेंगे बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आधी छोटी चम्मच मैंने अजवाइन डाली है। अजवाइन से हमारे गले को बहुत ही आराम मिलता है, गले को बहुत ही राहत मिलती है, क्योंकि खांसी में कई बार गला खांसते खांसते छिल सा जाता है। साथ ही मैंने आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। यदि आपको कच्ची हल्दी मिल जाए तब तो बहुत अच्छा है, परंतु ना मिले तो कोई बात नहीं, हम अपने मसालेदार की हल्दी ही इसमें यूज़ कर लेंगे। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, गले के दर्द में राहत देती है। खांसी में गले में भी दर्द हो जाता है, जुकाम में भी गले में दर्द होता है। तो हमने इसमें अदरक का रस, गुड़, अजवाइन और हल्दी डाला। और आप देख रहे हैं इसे मैं धीमी आंच पर कम से कम 5 मिनट तक पकाऊंगी, ताकि ये बहुत अच्छी तरह से गाढ़ा हो जाए। आप इसे ज़रूर उपाय करें। इस उपाय को दोस्तों आप देखेंगे बच्चे भी इस दवाई को बिल्कुल ही ले लेंगे। घर में किसी को भी सर्दी खांसी है, क्योंकि सीज़न है दोस्तों, बारिश का मौसम है, तो बहुत ही जल्दी सर्दी खांसी हो ही जाती है। और हम क्यों एलोपैथी दवाई लें, क्योंकि बहुत सारी दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। तो कुछ घरेलू उपाय भी हम कर सकते हैं। बस मैंने एक स्टील का डब्बा ले लिया है और ये जो हमने दवाई बनाई है इसे आप भर कर रख सकते हैं। 1 चम्मच आप बच्चों को सुबह के समय दें और 1 चम्मच आप रात के समय दें। इसके बाद कोशिश करें कि पानी ना पिए, क्योंकि ये अपने आप में ही इतना स्वादिष्ट लगता है। इसकी जो खुशबू आती दोस्तों बनाते समय, आप जब बनाएंगे तब आपको पता चलेगा, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और बहुत ही इफ़ेक्टिव दवाई है। तो बस 1 चम्मच लेना है और हम बड़े दिन में 3 बार इसे 1-1 चम्मच लें। कोशिश करें कि उसके बाद आप पानी ना पिएं, ताकि आपके गले में ये लगा रहे, तो हल्दी अपना असर दिखा सके, अदरक का रस, गुड़ और अजवाइन, ये सभी चीज़ें अपना अपना असर दिखा सकें। आप देखेंगे कि आपकी सर्दी खांसी बिल्कुल ही गायब हो जाएगी।